अस्सलामुअलैकुम जी फ्रेंड, टॉप फॉर सेल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम जी दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके लिए रोड प्रिंस 2019 मॉडल जो है वो लेके आया हूँ। आप देख सकते हैं, ये आपको इसके बारे में फुल डिटेल बताई जाएगी। तो मज़ीद वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाएं और ये गाड़ी कितनी चली है ये भी आपको दिखाते हैं। 49,900 किलोमीटर ये गाड़ी चल चुकी है। ये आप देख सकते हैं, इसकी कंडीशन भी बिल्कुल साफ़ लग रही है। इसकी कीमत भी आपको बताएंगे। तो ये किस जगह पे है वो भी आपको, लोकेशन वगैरह सब कुछ आपको इसी वीडियो में मिलेगा। तो चले हम दूसरी तरफ, आप देख सकते हैं इसकी मगराड़ और इंजन वगैरह बिल्कुल ओके, बिल्कुल साफ़ कंडीशन में है। ये आप देख सकते हैं, चक्के वगैरह भी बिल्कुल ओके हैं। तो इसकी चलते हैं हम इसके बारे में और मज़ीद जानने के लिए। इसकी प्राइस जो है वो रोड प्रिंस टोटल 34,000 की ये आपको मिलेगी। ताज बाग लाहौर के अंदर ये आपको गाड़ी मिलेगी। और इसका नंबर जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वहाँ से आप जाके ख़रीद सकते हैं। 2019 मॉडल यूज़ है, कंडीशन भी बिल्कुल क्या, बुक फैल नंबर प्लेट सब कुछ ओके है। और ओनली 4900 जो है किलोमीटर ड्राइव की हुई है, ये आप देख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़।